जब बात हो रोल मैन्युफैक्चरिंग की तो सबसे भरोसेमंद नाम है मैकर ग्रुप टेक्नोलॉजी एंड सॉल्यूशंस। हम बनाते हैं हाई क्वालिटी HSS रोल्स, टंगस्टन कार्बाइड रिंग्स और रोल्स की पूरी रेंज इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के साथ। 200 प्लस प्रोडक्शन लाइनों में हमारे रोल्स का इस्तेमाल हो चुका है। हम समझते हैं रोलिंग कंपनियों की जरूरत, बेहतर सरफेस क्वालिटी, स्थिर रोलिंग और कम लागत में ज्यादा मुनाफा। 100 कर्मचारियों और 15 टेक्निकल एक्सपर्ट्स के साथ हमारे पास है 50 प्लस एडवांस मशीनें, हीट ट्रीटमेंट यूनिट्स और मॉडर्न टेस्टिंग लैब। हर रोल को टेस्ट किया जाता है ताकि मिले परफेक्शन। मैकर ग्रुप, स्टील ही नहीं एक बेहतर भविष्य।